Hello, good morning everybody. My dear guys, I'm Philip S. Solomon. As per the promise, I'm here before you to introduce some important topics concerning to UPSC and PCS exam pattern questions. My dear guys, as per the analysis and considering all of the previous questions of UPSC and PCS questions, I have come to the final stage that where we have to discuss some points which are delivered concerning to 5-year plans, because several questions are being asked in PCS and UPSC examinations on the basis of data analysis. Those data are completely based on the basis of 5-year plans. As per the promise, if I am making this trend, as we know very well that due to COVID-19 coronavirus, it's an epidemic, and also world suffering from this epidemic. Calamities, we can say. In this scenario, the sessions has also extended for 17th May. Till 17th May, more or less, we have to go through our preparations through different channels, and within the channels, I'm giving some important facts concerning to 5-year plans on the basis of economic data. And you must go through that particular data, because whenever those questions would be asked before you on the basis of examination, you must go through that particular data if you have considered and pondered yourself. In this scenario, you know very well if I am talking about the planning. Planning means to say a strategy, a policy by which we can use our things what we have. If I'm talking about the natural resources, like that, little use and more output can be conceived from our natural resources, goods and services, what we all have. This is the final stage by which we can fulfill our needs, requirements, and the people requirements too. As we know, planning was considered this was the main history of the Tennessee Valley Authority, which was launched in 1917 in America, USA. But it was completely started in USSR first. But there was a problem that in the USSR, when planning scenario was started, in that period it was on the best of, regional. That's why this was called regional planning. But America, USA, started this manifesto with the national mottos. That's why it is very well known to be the national planning introduced from the America, Tennessee Valley authorities begins with. If I'm talking about in India, on 15th March 1950, Planning Commission was established in our country, and finally since 1951 to 1956, first 5-year plan was introduced in our country. We know very well that Planning Commission, which has been replaced by Niti Aayog in 2015, 1st January 2015, actually there was a very big background which I made in the stand in the classes, because we have no more time to discuss about that. Okay, so our Planning Commission and Niti Aayog, both are our non-constitutional body, non-statutory bodies. As per the data, whenever the first five-year plan started in our country since 1951 to 56, same data were also delivered as some objectives, main points we have to discuss during all the episodes concerning to Indian economy on the basis of 5-year plans, on the basis of data based. If I am talking about the what is the objectives of the first 5-year plan, my dear guys, first we have to know first 5-year plans since 1951 to 56. It is also known as Harrod-Domer model, because Harrod-Domer model was conceived to establish and to make the setup to point out different scenarios
of our economy to boost up. But whenever we are talking about the who gave the architectures of the first 5-year plan, that this question can be raised, and this is different from you. Okay, so if a question can be raised before who is the architecture of the first 5-year plan, which started from 1951 to 56, is Mr. Economist K.N. Raj. Economist K.N. Raj was the first, K.N. Raj was the earliest an architect of the first 5-year plan. 5-year plan has the motto to make the highest priority according to agriculture in view of large import of food grains and inflation. तो फर्स्ट ईयर प्लान का जो मेन मोटो था वह एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने की बात हो रही थी, एग्रीकल्चर को बूस्टअप करने की बात हो रही थी, जिससे कि फूड ग्रेन का रिजर्व बहुत अच्छी हो जाए, स्टोर हो जाए, तथा इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए. सेकेंडली इज दैट इंक्रीजिंग द रेट ऑफ द इन्वेस्टमेंट फ्रॉम 5% टू 7%. और ड्यूरिंग फर्स्ट ईयर प्लान जो था हमारे यहाँ जो इन्वेस्टमेंट जो थी, इन्वेस्टमेंट में एक ड्रामेटिकली बदलाव हुआ, ड्रामेटिकली एक चेंज हुई, जो 5% से हमारा इन्वेस्टमेंट 7% तक चला गया. ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, सोशल सर्विसेज, पावर्स एंड डिफेंस, इफ आई एम टॉकिंग लाइक दैट 31% ऑफ द टोटल प्लान आउटले ऑन एग्रीकल्चर. टोटल प्लान का 31% जो था वो हमारा एग्रीकल्चर हैंडल कर लेता है, फॉलोड बाय द ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, जिसमें हमारा ट्रांसपोर्ट भी आ जाती है, कम्युनिकेशन आ जाती है, सोशल सर्विसेज आ जाती है, पावर एंड इंडस्ट्रीज भी आ जाती है. इज इट ओके? एंड व्हाट वाज द असेसमेंट एंड द आउटपुट ऑफ द फर्स्ट 5-year प्लान वाज दैट, माय डियर गाइस, नंबर 1, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज ड्रामेटिकली. और फर्स्ट 5-year प्लान में हमारा जो एग्रीकल्चर का जो मोटो के साथ हमने एग्रीकल्चर को प्रायोरिटी दिया था, इन दैट सिनेरियो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंक्रीज ड्रामेटिकली. हमारा एग्रीकल्चर बहुत अच्छा विकास किया, बहुत डेवलप किया, और मोर देन एक्सपेक्टेशंस गिव आउटपुट टू. नेशनल इनकम वेंट अप बाय 18% एंड पर कैपिटा इनकम इंक्रीज बाय 11%. तो फर्स्ट 5-year प्लान में हमारा जो नेशनल इनकम था वह हमारा 18% बढ़ के हो गया, और जो पर कैपिटा इनकम जो थी वह 11% तक बढ़ गया. एंड ड्यूरिंग द फर्स्ट 5-year प्लान द टारगेट ग्रोथ रेट वॉज ओनली 2.1%, वेयर द फर्स्ट 5-year प्लान अचीव्ड 3.6%. जहां पर फर्स्ट 5-year प्लान में देश की सरकार ने 2.1% टारगेट ग्रोथ रेट तय किया था, जहां पर प्राप्त होता है 3.6%, इट मीन टू से 1.5%, यानी 1.5% मोर देन एक्सपेक्टेशन इट इज एंड इट अचीव्ड ड्यूरिंग फर्स्ट 5-year प्लान. तो फर्स्ट ईयर प्लान के दौरान 1.5% ज्यादा ग्रोथ रेट प्राप्त किया गया. एंड ड्यू टू दैट, बाय डिंट ऑफ दिस activities and positive output, price level was stable. और इससे क्या हुआ कि प्राइस लेवल जो थे, वस्तु गुड्स एंड सर्विसेज के जो दाम जो थे वह पूर्णतः स्टेबल कर गया. इज इट ओके? सेकेंड 5-year प्लान हमारा होता है 1956 to 61, सेकेंड 5-year प्लान. एक्चुअली सेकेंड 5-year प्लान को महालिनोविस या कुछ लोग नेहरू महालिनोविस प्लान भी बोलते हैं, बिकॉज इन दैट पीरियड पीसी महालिनोविस, प्रशांत चंद्र महालिनोविस, ही वॉज द प्रोफेसर एंड हेड इकोनॉमिस्ट इन इंडियन स्टैटिक इंस्टीट्यूशंस कोलकाता. एंड वेन एवर प्लानिंग कमीशन वॉज इन द प्रोसेस टू फ्रेम, पंडित जवाहरलाल नेहरू इन्वाइटेड हिम टू मेक अ स्ट्रैटेजिक एंड कॉन्क्रीट फ्रेम स्ट्रक्चर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी टू सेटअप बाय प्लानिंग कमीशन. तो उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू के सामने एक ही अर्थशास्त्री नजर आया, जिनका नाम था पीसी महालिनोविस, प्रशांत चंद्र महालिनोविस, जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान के डायरेक्टर कह सकते हैं, प्रोफेसर थे कोलकाता में. ओके,
दैट्स वाई सेकेंड फाइव ईयर प्लान को नेहरू महालिनोविस प्लान के नाम से भी जाना जाता है. इज इट ओके? व्हाट वर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द सेकेंड फाइव ईयर प्लान जो 1956 से 1961 तक चला. इज इट ओके? और एक चीज याद रखिए, हो सकता है तो प्लानिंग हमारा समवर्ती सूची में आता है, इसे हम आगे डिस्कस कर देंगे और डीप में, ठीक है? तो ये हमारा समवर्ती सूची में इसके बारे में बात होती है. इज इट ओके? तो व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स? द ऑब्जेक्टिव नंबर वन ऑब्जेक्टिव वाज दैट रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन विद द पर्टिकुलर एम्फेसिस ऑन द डेवलपमेंट ऑफ बेसिक एंड हैवी इंडस्ट्री. यानी सेकेंड फाइव ईयर प्लान में जो सबसे ज्यादा फोकस किया गया था, प्रायोरिटी दी गई थी, वह इंडस्ट्रियलाइजेशन की ओर दिया गया था, उद्योग को आगे बढ़ाएं, क्योंकि हम कच्चा उत्पाद कर लिए थे, हमारा प्राइमरी सेक्टर बहुत अच्छी हो चुकी थी, रॉ मटेरियल हमने उपलब्ध करा लिया था ड्यूरिंग फर्स्ट फाइव ईयर प्लान. इज इट ओके? एंड ड्यूरिंग दैट, दैट्स वाई दिस इज कॉल्ड नेहरू महालिनोविस प्लान, क्योंकि दोनों के कोलाबोरेशन से सेकेंड फाइव ईयर प्लान का निर्माण किया गया. इज इट ओके? एंड टू प्रमोट द सोशलिस्टिक पैटर्न ऑफ सोसाइटी एज इनविसेज्ड एट अवानिस समिति टू इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1955. जैसा कि 1955 ईस्वी में नेशनल कांग्रेस की जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें ये ऐसा इन्विसेज कर दिया गया आबादी समिति के तहत कि जो हमारा सेकेंड फाइव ईयर प्लान होगा वह कंप्लीटली सोशलिस्टिक पैटर्न के आधार पर होगा एज पर द नेहरू एंड गांधी थॉट वी कैन से, ठीक है? एंड फाइनली व्हाट इन द फोकस, इट इंक्रीज द नेशनल इनकम बाय 25%. और इसके तहत हमारा नेशनल इनकम जो था 25% इंक्रीज हो जाती है, ठीक है? एक्सपेंशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड रिडक्शन इन इनइक्वालिटी, जिसमें हमारा रोजगार फला फूलता है, तथा जो हमारे पास इनइक्वालिटीज थी, इनइक्वालिटीज मीन जो हम कह सकते हैं ना, अंतर गैप जो था, अमीर गरीब, ऊंच नीच, रोजगार बेरोजगार, दो जो वर कंप्लीटली रिड्यूस्ड, बहुत ही कम कर दिए गए. ड्यूरिंग दिस, टू इंक्रीज द रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट फ्रॉम 7% टू 11% ऑफ जीडीपी. और इसके दौरान ये भी कहा गया था कि हम 7% से 11% हम अपने जीडीपी का इन्वेस्टमेंट करेंगे. इज ओके? 7% से 11% अपने जीडीपी का हम इन्वेस्टमेंट करेंगे. दोज वर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सेकेंड फाइव ईयर प्लान. इज इट ओके? रिजल्ट क्या निकले? रिजल्ट वाज दैट दिस प्लान वाज मॉडरेटली सक्सेसफुल. तो यह जो हमारा द्वितीय दूसरा पंचवर्षीय योजना थी, यह हमारा न सफल था और न असफल था, बल्कि बीच बीच वाला पार्ट पे चला. बिकॉज टारगेट, इफ हम टॉकिंग अबाउट टारगेटेड ग्रोथ रेट वाज 4.5% बट अचीव 4.1%. क्योंकि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में मैंने 4.5% ग्रोथ रेट तय किया था, लेकिन प्राप्त कितना किया सर? 4.1%, यानी 0.4% नहीं, यानी ओवरऑल हम न ज्यादा में है न कम है, यानी अप्रोक्सीमेट में चल रहा है, ठीक है? एंड ड्यूरिंग दिस पीरियड, ड्यूरिंग सेकेंड फाइव ईयर प्लान इन आवर कंट्री, देवर थ्री स्टील प्लांट्स वर ऑल्सो established in our country on the collaborations of foreigners. Why collaborations of the foreign company or foreign assistance we can say. Okay. और द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान ही भारत में सबसे पहला हमारे यहाँ 3 स्टील प्लांट का निर्माण किए, जो विदेशी सहयोग के साथ शुरू किया गया. लाइक दुर्गापुर ऑफ टोंगी पोर्ट, तो दुर्गापुर जो हुआ था यूनाइटेड किंगडम के सहायता से हुई थी. यदि हम भिलाई की बात कर रहे हैं तो ये सोवियत संघ यूएसएसआर की सहायता से हुई थी. यदि राउरकेला की बात करते हैं तो राउरकेला में जो हुआ था वो वेस्ट जर्मनी के सहयोग से हुआ था. इज इट ओके? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हमारे यहाँ स्टील प्लांट का निर्माण भी किया गया, जो विदेशी सहयोग के द्वारा किया गया था. ड्यूरिंग दिस सेशन एटॉमिक एनर्जी कमीशन केम इन टू ब्रिंग इन एंड TIFR was set up. और द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हमारे यहाँ क्या क्या हुआ भैया? तो हमारे यहाँ सबसे पहला एटॉमिक एनर्जी कमीशन का भी गठन हुआ, TIFR was also set up का भी गठन किया गया. और इसमें भी आप ये देखते हैं जो हमारे सामुदायिक विकास कार्यक्रम की जो एक्टिविटीज होती है ये भी हमारा आ चुका था.
एंड वेन एवर आई एम टॉकिंग अबाउट द इकोनॉमी, तो इन्फ्लेशन एंड लो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन एंड स्वेज क्राइसिस अकर्ड। और इस दौरान सबसे पहला जो हुआ कि जो इन्फ्लेशन थी तथा जो हमारे पास लो जो एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्शन था इस पे तो हमने काबू पाया ही पाया लगभग। स्वेज क्राइसिस जो थी वह हमारा सेकेंड 5 ईयर प्लान के दौरान ही अकर्ड हो जाता है। उसके बाद हमारे यहाँ शुरू होता है थर्ड 5 ईयर प्लान, तीसरा 5 ईयर प्लान। थर्ड 5 ईयर प्लान वॉज फ्रॉम 1961 टू 66। भारत में तीसरा जो पंचवर्षीय योजना स्टार्ट होती है वो 1961 से लेकर के 1966 से चलती है। एंड दिस प्लान इज ऑल्सो वेल नोन टू बी गॉडगिल योजना, इसको हम गॉडगिल योजना के नाम से भी जानते हैं। इट ओके, तो आपके एग्जाम में पूछता है कि गॉडगिल योजना या गॉडगिल मॉडल बेस्ट 5 ईयर प्लान कौन सा था, तो यू कैन से थर्ड 5 ईयर प्लान। तो हमारा तीसरा जो 5 ईयर प्लान था ये गॉडगिल मॉडल या गॉडगिल प्लान के नाम से भी जाना जाता है, योजना के नाम से भी जाना जाता है। इज इट ओके, तो व्हाट वाज द ऑब्जेक्टिव, इसके पीछे क्या क्या सरकार की अवधारणाएं थी, क्या उद्देश्य था? तो उद्देश्य ऑब्जेक्टिव वॉज दैट इंडियन इकोनॉमी इंटरटेक ऑफ स्टेज WW रोस्टो। तो इसके दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था जो था वो WW रोस्टो के अंतर्गत एक कह सकते हैं कि बहुत दयनीय स्थिति के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था गुजर रही थी। उसके पीछे रीजन्स थे, तीन तीन दो बार और तीसरा बहुत बड़ा सूखा पड़ जाना, उसमें मैं डिस्क्राइब करूंगा। एंड इट वॉज ऑल्सो कंप्लीटली इम्फेसाइज्ड टू मेक इंडियन इकोनॉमी सेल्फ रिलायंट एंड सेल्फ जनरेटिंग इकोनॉमी, दिस वॉज द कंप्लीट गोल ऑफ इंडियन इकोनॉमी। और ये जो हमारा तृतीय जो पंचवर्षीय योजना था इसका जो मुख्य कह सकते हैं जो ऑब्जेक्टिव थी वह ऑब्जेक्टिव थी कि हम अपने देश की जो हमारी अर्थव्यवस्था है इस अर्थव्यवस्था को हम कंप्लीटली सेल्फ रिलायंट यानी आत्मनिर्भरता बनाएं और साथ ही साथ जो हमारी इकोनॉमी है वह सेल्फ ग्रो बेस्ड इकोनॉमी बन सके। एंड द प्रायोरिटी टू गिव ऑन एग्रीकल्चर एंड डेवलपमेंट ऑफ बेसिक इंडस्ट्रीज। और तृतीय पंचवर्षीय योजना में एग्रीकल्चर तथा जो हमारे पास बेसिक इंडस्ट्रीज थे वे दोनों पे फोकस किए गए। इज इट ओके, एंड ट्राई टू बैलेंस इंडस्ट्री एंड एग्रीकल्चर, एंड दिस वाज द मेन पार्ट, दिस इज द बेस्ट वी कैन से पीरियड ड्यूरिंग दैट आवर इकोनॉमिस्ट एंड आवर गवर्नमेंट आल्सो ट्रायम्फ एंड ट्राइड देयर बेस्ट टू मेक बैलेंस ऑफ आवर इकोनॉमी। इसके दौरान हमारे देश की अर्थव्यवस्था को एक संतुलन रूप देने के लिए कार्य भी किए गए तृतीय पंचवर्षीय योजना के द्वारा। Why? तो देयर वॉज अ रीजन इज दैट टू इंक्रीज द नेशनल इनकम बाय 30%। तो इसके पीछे रीजन ये था कि यदि हमारी इकोनॉमी बैलेंस हो जाती है तो हमारे देश की जो हमारा नेशनल इनकम है वह 30% तक इंक्रीज कर जाएगा और जो हमारा पर कैपिटा इनकम होगा प्रति व्यक्ति आय होगा वह 17% तक हम इंक्रीज कर लेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि पर कैपिटा इनकम जितना ज्यादा इंक्रीज करेगा उतना ही ज्यादा लोगों उस देश की जो जनसंख्या है उन्हें परचेजिंग पावर पैरिटी की हैबिट बढ़ेंगे, एक्टिविटीज बढ़ेंगे। एंड दिस आल्सो शोज आवर इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्ट्रेंथ ऑफ द इकोनॉमी। और इसके तहत हम कह सकते हैं कि हमारी आंतरिक और बाहरी जो स्ट्रेंथ होता है इकोनॉमी का वह ग्लोबल वर्ल्ड लेवल पर यह कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी के साथ हमारा एक बूस्टअप तैयार करता है। इज इट ओके, बट माय डियर गाइस ड्यूरिंग दिस थर्ड 5 ईयर प्लान वेरी बिग एंड लार्जेस्ट प्रोस्पेक्शंस इंट्रोस्पेक्शंस गेसिंग वर कंप्लीटली बेस्ड बाय अवर गवर्नमेंट प्रिपेयर्ड बाय अवर गवर्नमेंट, बट अनफॉर्चुनेटली थर्ड 5 ईयर प्लान गॉट फेल्ड। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि हमारा तृतीय पंचवर्षीय योजना जो होता है वो असफल हो जाता है। असफल होने के पीछे रीजंस, देयर वाज अ रीजन दैट इन 1962 इंडिया एंड चाइना वार अकर्ड, इंडो चाइना यू कैन से ओके इंडो चाइना। इन 1965 इंडिया एंड पाकिस्तान यानी इंडो पाक,
एंड इन 1965 टू 66 देयर वॉज वर्स्ट फैमिन विच अकर्ड इन 100 ईयर्स इन इंडिया. तो तीन तीन समस्याएं हमारे देश की अर्थव्यवस्था के सामने आ गई. सबसे पहले 1962 में भारत चाइना का युद्ध, 1965 में भारत पाकिस्तान का युद्ध, और 1965 से 66 के बीच सबसे बड़ा कह सकते हैं सूखा पड़ जाना, जो भारत में 100 साल में वैसे ही मतलब सूखा कभी नहीं पड़ा था, फैले नहीं हुए थे. तो ड्यू टू दिस थ्री वी कैन से चैलेंजेस एपिडेमिक्स द फाइव ईयर प्लान ऑफ या थर्ड फाइव ईयर प्लान ऑफ अवर कंट्री गॉट कंप्लीट फेल्ड, जिसके कारण हमारा तृतीय पंचवर्षीय योजना जो था वो असफल हो जाता है. एंड ड्यू टू दैट आवर गवर्नमेंट ऑल्सो टूक द स्टेट्स टू पोस्टपोन ऑफ फोर फाइव ईयर प्लान बाई थ्री ईयर्स. और जब हमारा तृतीय पंचवर्षीय योजना फेल हो जाती है तो अंततः हमारे देश की सरकार अगले तीन साल तक जो चौथा फाइव ईयर प्लान आने वाला था उसको वो पोस्टपोन कर देती है. इज इट ओके? ड्यूरिंग थर्ड फाइव ईयर प्लान द टारगेट वॉज या टारगेट ग्रोथ वॉज 5.6%, बट अनफॉर्चुनेटली इंडिया गॉट 2.8%. मीन टू से द आउटपुट वॉज हाफ देन द टारगेटेड ग्रोथ. तो हमने टारगेट ग्रोथ किया था 5.6% का, लेकिन प्राप्त कितना किया 2.8%, यानी पूरा का पूरा आधे आध पे हमने रह गया. दैट्स व्हाई वी कैन सेड आवर थर्ड फाइव ईयर प्लान वॉज फेल्ड. इज इट ओके? एंड देर वॉज अ सिचुएशन क्रिएटेड बाई इंडो पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट इन 1965, टू सक्सेसिव ईयर्स ऑफ सीवियर ड्राउट, डिवेल्युएशन ऑफ करेंसी बाई 57%, जनरल राइज इन द प्राइसेस. इतनी सारी समस्याएं, भारत पाकिस्तान, भारत चाइना, सूखा तथा भारतीय पैसा का वैल्यू गिर जाना 57% तक, जनरल राइज इन प्राइस हो जाना, कीमत में भी सामान्य तौर पे बढ़ोतरी हो जाना, यानी कह सकते हैं महंगाई हो जाना, एंड एरोजन ऑफ रिसोर्सेज, ऑल प्लान डिलेड, जिसके कारण आने वाली प्लान और जो भी सरकार की स्ट्रेटजी थी वे सारे के सारे कहीं कहीं असफल हो जाते हैं. इज इट ओके? एंड द फोर्थ प्लान डिलेड बिकॉज बिटवीन 1966 टू 1969 थ्री एनुअल प्लान्स वो फॉर्मुलेटेड. और जब सरकार ने ऐसा, खासतौर पर हमारे देश की इकोनॉमिस्ट ने जब ये चीजों को उन्होंने ऑब्जर्व कर लिया कि हमारे देश की इकोनॉमी, हमारा फोर्थ फाइव ईयर प्लान अब हम स्टार्ट अभी नहीं कर सकते, पहले जो हमारी डेफिसिट हुई थी, जो भी हमारा लॉस हुआ है, फर्स्ट वी हैव टू कंट्रोल, हमें कर लेना चाहिए, उसके बाद ही नए प्लान का चालू करेंगे. तो इसके बीच में क्या हुआ, 1966-1969 तक, तीन साल तक हमारे यहाँ एक एनुअल प्लान चलाएगा, एक एक साल का प्लान चलाएगा, 1966-67, 1967-68, 1967-69 इस तरह से तीन प्लान चलाए गए. तब एनुअल प्लान क्या था? तो एनुअल प्लान टू प्लेस इन आवर कंट्री फ्रॉम 1966 टू 69. व्हाई? ड्यू टू अनफॉर्चुनेट फेलियर ऑफ द थर्ड प्लान, थर्ड फाइव ईयर प्लान को असफल अनफॉर्चुनेटली हो जाने के कारण इसको लाया गया. एंड द प्रोडक्शन इन वेरियस सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी बिकेम स्टैग्नेंट, जिसके कारण पूरे हमारे भारत की अर्थव्यवस्था जो थी वह मंद स्थिति में आ चुकी थी, स्थिर हो चुकी थी. बिकॉज इन 1966 द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिक्लेयर्ड द डिवेल्युएशन ऑफ द रूपीज, क्योंकि 1966 का ऐसा दशक था जब हमारे देश की सरकार ने हमारी पैसा, जो हमारी करेंसी थी, उसको डिवेल्यूड करने की घोषणा कर देती है, विद अ व्यू टू इंक्रीज द एक्सपोर्ट्स ऑफ द कंट्री, जिससे कि हम देश की अपनी एक्सपोर्ट को इंक्रीज कर सकें, बढ़ा सकें. देयरफॉर द फोर्थ प्लान वॉज पोस्टपोन्ड एंड थ्री एनुअल प्लान्स वर लॉन्च्ड, और हमारे यहाँ तीन एनुअल प्लान्स को लॉन्च कर दिया गया. कुछ तो ऐसे भी इकोनॉमिस्ट हैं जो हमारे यहाँ जो एनुअल प्लान चलाए गए, वे एनुअल प्लान जो 1966-1969 तक जो तीन एनुअल प्लान चलाए, इसको वो प्लान हॉलीडे या हॉलीडे प्लान के नाम से भी जानते हैं, वो हॉलीडे प्लान भी वो कहते हैं. ठीक है, तो इस तरह से
since 1951 to 1969, we all have covered all datas, all important points, all objectives, and the steps which were completely taken by your government during this episode. तो इसमें हमने इतने सारे चीजों को लिया. अगले एपिसोड हम अगले एपिसोड में आपको दूंगा. अगले एपिसोड में अगला हमारा 5-year plan स्टार्ट होगा. इज इट ओके? थैंक यू. दैट्स ऑल.